एक बार की बात है। एक तोता पेड़ पर मजे से गाना गा रहा था। वो अपनी मस्ती में गुम था। तभी एक काला सांप यूं नीचे से देखता है और सोचता है आज के खाने का इंतजाम हो गया। तभी सांप चुपके चुपके पेड़ पर चढ़ रहा था, पर तोते ने सांप को देखा और उसने की कोशिश की। तभी तोता उड़कर पेड़ से आम तोड़ता है और सांप के मुंह के ऊपर फेंक देता है। सांप डर जाता है और धड़म से पेड़ से नीचे गिर जाता है और डर के मारे वहां से भाग जाता है। तोते की ये बहादुरी देखकर जंगल के सारे तोते यूं बढ़ावा देने लगते हैं।